If you are watching this video, then it's a clear sign from the universe. लोग अक्सर ये मिस्टेक कर लेते हैं और फिर बाद में बहुत ज्यादा पछताते हैं। इस एक वास्तु मिस्टेक को ठीक कर लीजिए अगर आप नहीं पछताना चाहते हैं। नॉर्थ ईस्ट में आई हुई किचन। अब नॉर्थ ईस्ट क्या है? नॉर्थ ईस्ट वास्तु पुरुष का सर है। सर के स्थान पर अगर आपने गरम गरम अग्नि लगा दी है तो ये आपको बहुत ही ज्यादा नेम और फेम रिलेटेड प्रॉब्लम देगा, डिसीजन मेकिंग स्किल्स में प्रॉब्लम देगा, गुस्सा बहुत ज्यादा हाई करेगा, बीपी बहुत ज्यादा हाई करेगा और हेड रिलेटेड मेजर बीमारियां भी देगा। तुरंत इस वास्तु दोष को अपनी लाइफ से हटाइए और फॉलो कर लीजिए मुझे ऑन लेट्स टॉक विद दिव्या पर।